وليك الحجة ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى سات وفی کل سا ہاتھ بلند کرو من سات لیل و نہار ولی و حافظ و قائدا و ناصرا و دلیلا وعيناً حتى تسكنه أرضك طوعاً وتمتعه فيها طويلاً يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد سلام سلام کریم اللہ اس نگری نو اس پاک ذکر نال آباد فرما سارے مومنین نو پڑھن والوں مجلس دا اہتمام کرن والوں معرفت آزاداری سید الشہداء عطا فرما اور سارے مومنین نو حجت خدا دی زیارت نصیب فرما مالک انہوں نے جلدی زیارت کروا جڑے ایک ایک دو دو قدم ممبر پاک دے نزدیک جلدی آئے ہیں ان تو پکھے مکھے کوئی نہیں اگلے آ جاؤ نا یار میں دعا منگی نے بے مولا انہوں نے جلدی زیارت کراوا دیڑے آپ پہ ایک ایک دو دو قدم میرے نئی ممبر پاک دے نزدیک عمر دی توفیق عطا فرما ویکھو نو کتنی سونی دعا منگی ابتدا ہے مجلس تے جس طرح خطیب فرما رہا ہے اللہ نے اس قوم نو ازاداری دی شکل ایک نایاب گوہر عطا کیتا اور ایک کسی مذہب اور فرقے دے محتاج نہیں عشق حسین ظرف دا محتاج ہے تے اعلیٰ ظرف ہو ہوندہ ہے جس دی ماں اچھی ہوئے ماوا اچھیا تدا ہوندیاں جدا ولایت تے شک نہ کرن راضی بیٹھے ہو یا اللہ لوگ یا اللہ بھائی اللہ اتحاد چاہندا ہے مولوی بھی چاہندے ہیں اسیں ہی چاہندے ہیں اللہ تے چار چانس دے کر ایک اللہ تے کٹھے ہو جاؤ سارے جھوٹے خداون چھڑ دیو میں اللہ اتحاد چاہتا تسی چاہتے ہو نہ اللہ نے پھر دوسرا موقع دیتا ہے جس طرح اللہ جیسا دوسرا اللہ نہیں اور میری مخلوق نو آکھ دیو میرے محمد جیسا دوسرا نبی کوئی نہیں
मेहनता साइया आख्या वे 1996 बंदे तो होण करदे वते 1996 एम ए अरबी आलिम फाजिल सुल्तान उल फाजिल दी सनत लै लई आई। इतना अमामा बड़ा सरगोद किसे दा ना होंदा जितना मेरा होंदा। मगर अपने आप नूं इस काबिल नहीं समझिया। मासूम दा लिबास है, इस नूं हर बंदा बदनाम ना करे। ये फिट उसे ते होंदा है जिहड़ा विलायत और मातम हुसैन ते शक ना करे। जी परेशान तो नहीं हो? ओए जिस तरह नमाज का फायदा नहीं जब तक हकीकत नमाज तो बंदा वाकिफ नहीं। ये नमाज नमाज ते हर दुए त्रीए एडे एडे जाकरन अज मिराम है। ते मौला फरमाइंदे अस तो उस टाइम जेले वालदैन रोटी ना देंदे भाई जी नमाज ना पढ़ी आ गया असन तो ख्वाहिश ही खा गई भाई सानू मिराब होंदा। ओ यार सच्ची गल सिर्फ हलाल ही सुनते परेशान तो नहीं हो? ते नबी दी हदीस से जेड़ा अपने मिराब और अपनी नमाज दा तासुर अवाम ते सटे से पर मैं बड़ा नमाजी हाँ। नबी फरमाइंदे बाकी पूरे इंसान इंसाना दी शक्ल च उठी सन ते जेड़ा अपनी नमाज अवाम ते असर सटे सी ओ गद्दे दी शक्ल च उठे सी। ये तो ऐसी चीज आई गई गवाटियां नूं ही ना पता लगता जे मैं मुआशरे वास्ते तस्बीह हथे रखा और बिच सड़क ते अठ बंदे नमाज नीत लई भाई नमाज पा के पाक जगह ते आउंदी है नमाज। अब जी जितने फतवे लैंदे पे मैनूं कोई तावील नमाज दस सैयद फकीर तो इलावा भाई रकू है के कयाम है के तशहुद है के सजदे क्यों दो भाई अमामे समय च मैं सैयद फकीर दी खिदमत कीती है वो तुहानू क्यों ना देवांगे तुहाडी अमानत। भाई कयाम ही है के रकू भी है के तशहुद भी है के ते सजदे दो है। चलो तावील की गई है उलमाए किराम ने की उलमाए हक्का दी इज्जत करने वाला ही इंसान है ते उन्ना दी इज्जत करने वाला दरिंदा है जेड़ा 90,000 अलामा मजलसी लिखिया साहिब अमामा साहिब मिराब अबा कबा मौला दी तलवार नाल कटे सी और मस्जिद साला कोल जेड़ा नाला गुजर रहा समझ रहे हो ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਖੂਨ ਨਾਲ ਭਰੀ ਕੇ ਵਾਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ ਔਰ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਤੇ ਫਤਵੇ ਲੈ ਸੀ। ਯਾਰ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤੇ ਉਹ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਵਣ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜ਼ਾਕਰ ਸਦਵਾ ਹੀ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਕਲਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਦੱਸੇ ਬਈ ਹਰਾਮ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਹਲਾਲ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਬਈ ਸਿਰਫ ਨੋਟਾਂ ਦੇਰੀ ਨਾ ਰਹੋ ਅਸਲ ਜਿਹੜੀ ਦੌਲਤ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਮੌਲਾ ਦੀ ਹਕੂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਵੀ ਵਿਲਾਇਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਬਈ ਸਰ ਦੇ ਦਿਵਿਆ ਵਿਲਾਇਤ ਨਾ ਦਿਵਿਆ ਕਿਉਂਕਿ 12ਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਕਾ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਉਸ ਤੇ ਮੋਹਰੀ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ। ਓਏ ਬਾਕੀ 5-7 ਬੰਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੁਲੈਂਦੇ ਜਾਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦਾ ਯਾਰ ਬਈ ਸਾਰੇ ਜੋ ਮੋਮਿਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਇਦ ਕਰੋ ਤਸਦੀਕ ਕਰੋ ਜੇ ਫਰਮਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ
हदीस नहीं कुरान नहीं, मेरा गिरेबान पकड़ मैं समझाओ। रूहानी संगत उत्ते कोई रिश्ता है, उत्ते तो कौन ही नहीं। अगर गल दी समझ नहीं आई खड़े हो के गल करो, सवाल करो। हाँ हाँ सवाल हो करे जिसनु जवाब सुनन दी ताकत होए वो बेशक खड़े हो। अल्लाह के इत्तेहाद मुत्तहिद हो जाओ। अल्लाह फिर दूसरा मौका देता, मेरे नबी जैसा दूसरा नबी कोई। अल्लाह फिर तीसरा मौका देता, भाई आओ गदीर ते अली जैसा दूसरा इमाम कोई नहीं। अल्लाह ने चौथा मौका देता जेड़ा कुमी सर फरमा रहे हैं, मालिक उन्हां दे इल्म भैया ने चौर की तरक्की ता करा। हुण तो त्री बंदे तो शक निकल गया ने, तो मैथों ही अच्छा पढ़ गया। मैं जल्दी तौर पर गल कर रहा, मौला मैं समेत सारे हिदायत दे। अल्लाह क्या जिस रंग नस्ल कबीले कौम मजहब दे हो, आ जाओ मजले से हुसैन। ये सिर्फ शिया दा शुगल नहीं, ये आजादारी हुसैन। मैं अल्लाह ने मजले से हुसैन की शक्ल अपनी खुली कचहरी का ऐलान कर दिया। इस मैं ना नस्ल वेखनी है, ना मजहब वेखना, ना फिर का सिर क्यों हलाइना, बीमार है ऊंज बोल ओ जबान आला। अल्लाह मौका दे, इन्ने मौके दे कठे नहीं होए। असा आख्या, खुदा आख्या, नबी आख्या, अहले बैत आख्या, ए उन्ना ए अपने चांस जाया कर छोड़। ते हुण एक ऐसा मौजू है, हे साडा ते दुनिया दी हर कौम मुत्तहिद हो गई है। हुण काफेरी ओए वेखो ना, अफगानिस्तान वाली पे आते इमाम महदी हमारा इमाम। ओए इमाम महदी उसका इमाम होसी जिसका पहला अली हो से। दुनिया की कोई कौम ही दूर नहीं है। आलम बासमती मालिक उन्हां दी जुबान च और भी तासीर है। सताई वाले मुश्किल तरीन टाइम मैनू दिता ने, मैं एडी सौखी मजलस पढ़ी है। मेरी सारी जाकरी चंडी सौखी महिला उड़ो सारे कट्टे हो, जेड़े बादशाह अली दा नाम भी नैन सुन सकदे उन्हें भी लिख दिता इमाम मेहदी। यानी कायनात कायम क्यों? इब्राहिम की नस्ल में से एक मेहदी नामी इमाम आएगा। वो आज दिन अजे पैदा नहीं हो, पैदा होन तू पहले इमाम। अद्धा मजमा समझ गया है, जेड़े आदे ना 40 साल बाद नबी बनया वो भी लिख गए पैदा होने से पहले इमाम। और नाने दी ठीक हो जी, सलवात सारे मिलके पढ़ो वाले रसूल। वेखो ना सबूत भी मिल गया पैदा होने से। असी तो वेखो ना 1400 साल तू जाकिर आलिम साडे आदे पै अन नबी ओ नबी अल्लाह कानो सभी है। नबी नबी होंदा च बचपन च होए, नबी पेटा दे मोहताज नहीं होंदे, शिकम में मादर में पहलू में तस्बीह खुदा करते हैं। वो पैदा होने तो पहले इमाम वो भी लिख गए जेडे नबी तो मत लेंदे।
अहले हदीस भी कायल हो गए। अलामा इसहाक तोड़ा है, चनियोट तो दूर है, जिस लिखे हैं कि वो आने वाला है जो दीन की टेढ़ी दीवार को जुल्फकार से सीधा करेगा। उन्हें भी लिख दिया, अहले सुन्नत भी कायल, शिया भी कायल, अल्लाह चांदा रे इत्तेहाद उस लड़की तौर ने और सारे मुत्तहिद हो। अफगानी बैदन काली पगड़ियां वाली फौज वो मौला दी फौज शुमार होनी हो असी उन्हें ही लिख दिया। इसराइल दी एक एयरपोर्ट का नाम भी दज्जाल है, वो यहूदियों दे बारे दज्जाल है, बोलो ना। ते उन्ना पांच जहाज एट ए टाइम स्टार्ट कर ले, वो क्यों हो सके जी? साडे दज्जाल नू इमाम महदी कतल करना है, असा उड़ा ले। उन्हां नू इल्म ही नहीं है, हर चीज खत्म हो गई। जो दुनिया तरक्की की थी, एटम कलाशन बम धमाके सब खत्म हो गए से, फिर आदम तो शुरू हो सी तीर तलवार और घोड़ा। जी बिस्मिल्लाह। हिंदू भी कायल हैं, सिख भी कायल हैं, ओ नेवी तो हुण तरक्की की थी 300-400 साल पहले, अली बिन फाजिल मजंदरानी ने 7.5 साल पहले इमाम जमाना ने बहरी जहाज समंदर से तरदे ज़ियारत की थी। मैं कदीस पढ़ी आई आलम अब्बास जी भाई मौला दे पंज जहाज मातमिया वास्ते वक्फ उसी वास्ते 313 दे किसे नु इल्म ही ना उसी पे किस दात ते बड़े जिस मुल्क तो गुजर से मुल्क रोशन होए बगैर परत बगैर इंजन दे परवाज करे बदबخت ओ बंदा जिस नु इस गल दी समझ ना आए हलाली मवाली तो मलंग दे हक के जरूर दुआ करे से चनियोटियां फतवा चलाया बे मलंग पागल होंदे बे परा ते इंजन तो बगैर ही काशा परवाज कर सकदी है। मेरे बोलन तो पहले खुदा ने जवाब दी जुत्ती उस मौलवी दे मुंह ते मारी भाई इन्हां दी रैयत दा नबी है ना सुलेमान है दाऊद दा बेटा है जैसा लकड़ी का तख्त बगैर इंजन दे परवाज कर सकता है 12वें दे जहाज नहीं कर सब कुछ कुरान है। जी बिल्कुल आजादारी और मातमी मलंग जो भी रसूमात अदा करते हैं उन्हें तो सबूत कुरान में भी है तौरात में जबूर भी इंजील में भी है अल्लाह ने पहले जवाब दे दिया और उन सारे जहाजा ते अलम गाजी दोस भाई सारे मुरीद उन्हें मौला दे देखो ना शिया सुन्नी ने अपने अपनी तरफ छेक ली मजलिस साडी हुसैन साडा अलम इस्लाम तो एक बहुत बड़ा सबूत है। पाकिस्तान का झंडा सऊदी च लहरा सकते बोलो इत बहुत तल दे ਹੁਣ ਭਾਈ ਨਾਰਾ ਨਾ ਮਰਿਆ ਮੈਨੇ ਡਿਤਰੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਬਈ ਤੂੰ ਪਤਦਾ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਨਾ ਭਾਈ ਏਡੇ ਮਜਮੇ ਜਸੂਸ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਾਮਤ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੇ ਭਾਈ ਮਜਮੇ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਖੁਸ਼ਾਮਤ ਕੀਤੀ ਪਿੱਛੇ ਦਾਲ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਜੀਵੇਂ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵੇਂ ਕਰੋੜ ਵਾਰੀ ਤੂੰ ਮਜਮਨ ਪਿਆ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਆਖਰੇ ਜੀਵੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਬਾਤਮੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਬਾਕੀ ਮਰਨ ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਮਰਨ ਭਾਵੇਂ ਕੱਲ ਮਰਨ ਉਹਨਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਦੁਆ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅੱਜ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦਾ ਝੰਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਹੀ ਲਹਿਰਾਉ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਸੋ ਡੱਤੀ ਹੋਈ ਸੋ ਜੇਲ੍ਹ ਚਲੇ ਗਿਆ एक मुल्क तो दूजे मुल्क झंडा लहरा नहीं सकता। तवज्जो है ना हलाली मवाली सारे मलंग दे हक के दुआ करे से जेड़े आज फतवे ला तेरे फतवे दे मोहताज अली
दुनिया का कोई मुल्क ऐसा दसो जिथे अली के पुत्र गाजी का आलम ना हो। जियो जी दुनिया की कोई ऐसी जमीन नहीं जिथे अब्बास का मौजूदा ना हो, क्योंकि आलमीन वास्ते आए, सिर्फ सताई वास्ते नहीं, सिर्फ आलम है इस्लाम वास्ते नहीं। सिख ही कसम नहीं चाहिए गाजी ते तुसी फक वेंदे हो 10 रुपया वास्ते। सिख लोग मन्नत मनदे ए मौला हुसैन सानू बेटा दे, असी अलमबरदार बड़ा इंसान है, अब्बास दा अलम चाह के वो गलियां टूस वो मन्नत मनदे वो बेटा दिले रहा, वो सारी जिंदगी मर्द रहा है, परेशान कर दिता ना मैं अपना मजमा, वो फिर विलायत ते शक नहीं कर, इन्ना हस्तियों वो भी मान देखो ना, मोहम्मद हुसैन तबा तबाही मुजतहिद आजम है, तारीख च आजादारी चुना लिखे डॉक्टर साहब ते फतवे ला दिते कराची आले, उन्हें इनसाइक्लोपीडिया मिले ते मोहम्मद हुसैन तबा तबाही मुजतहिद के भी उस्ताद जिन्ना आलम जी उस तारीख च आजादारी च वाकया लिखा इथाई हो रही आजादारी नेपाल दे मातमी जंगल टुर गए, लाओ मुजतहिद ते फतवा लाओ भाई, जिन्हें इतनी बड़ी किताब लिखी है वो आलिम हो गए ते असा निकी जी रिवायत पढ़ी असी नुसैरी हो गए, असी काफिर हो गए ते पढ़ी उस किताब उन्हें या हुसैन की सदा दे के एक एक बाजू कलम किया, सानू तां जंजीर नहीं मारन दे रहा, यजीदियां ले कम तू कर रहा, आले मोहम्मद का लिबास पा के मात भी नहीं कर रहा भाई, तुसी यजीदियां ले कर रहे हो जो यजीद किया, तो हुसैन अलग करो जो सजदा हुसैन अलग आदम नहीं कर सकया, आदम तो लैके खातम तक कोई नबी सजदा नहीं कर सकया, जो सजदा मौलवी साढ़े तो करवाओगे ना हुसैन तीन कंडा लगे तो नमाज भूल वैंदी है, अकबर दे के सजदा मुश्किल है, ये मुल्ला शिया दे साढ़े कोलूं आता में हुसैन छुड़वाना चाहते भाई, ये यजीदियां कीता जरा तुसी जंजीर मार रहे हो, यजीदियां हुसैन नु मार रहे हो, तुसी अपने आप नु मार रहे हो, उस मुल्ला नु जवाब देवे हर मातमी, नबी दे दंद मुबारक ते जरब तेरे वड के मारी आई, खाजा ने खुद क्यों तोड़ दिते, और नबी ने इनाम क्या दिता, या अली अज करन शाहरी चू मैं मोहम्मद नु जन्नत की खुशबू आ रही, जन्नत मुंतजर है, कोई मातमी जाहिर हो रहे मैं उते घर जा रही, एक एक बाजू जुदा किया संत संजीव ने मार दिया, फिर मातमिया ने एक एक अपना पैर जुदा किया, आखिर तो नसर कलम कर दिया, वो सारे मातमी जिंदा होके शामे गरीबा दी मजले से शामे लो रहे, शामे गरीबां दे जलूस से चुना दिए मावां बहना उन्हें हाथ जोड़े हो वाल खुले हो सारे मिटियां भाई, ऐसे ले लुटीवन आली दा वास्ता ने दसो तुसी जिंदा किवें होए, उन्हें क्या नेपाल जंगल च शहीद सुनदा है ना, जेले असा अपने गले कट्टे नेपाल आले जंगल च असा घोड़ियां दे सुंबां दी आवाज सुनी, एक अजीम हस्ती नकाब पोश उन्हें पैरों नाल साडे आजाद जोड़े
बाजू जोड़े पैर जोड़े जोड़े आखिर ते सर जोड़ के फरमाए ने उठो तुहाड़ियां बहणा तुहाडे इंतजार च सारे मातमी जिंदा हो गए हाथ जोड़ के पूछते ना आका तुसी मौजूद नुमा हस्ती हो असा अकबर का सदका इो पूछने सानू हाथ क्यों नहीं लाया अदब अजमत तो समझ गया नकाब हटा के फरमाइंदे मेरे बाजू के ही नहीं मेरे बाजू होवे ना आलिया का बुरका न लाया मेरे बाजू होवे ना सकीना नु तमाचे न ले देना बला उन्हें हुई मालिक सलामत मेरे साईं सखी शाह मकसूद अमदानी बादशाह फरमाइंदे सईदा नु सा सा नाल गाजी याद आ करबला पांच मकाम ऐसे क्यामत खेस जिथे सईदा नु अब्बास बहु याद आ वेखो ना हुसैन जिहा साबिर शजा अकबर दी लाश ते एडा वैण हुसैन नहीं कीता मजलस तो मैं पढ़ छोड़ी पहला जुमला जिस समझ लिया गाजी दी पहचानी चुम के हुसैन आते बैठे अब्बास आज दे बाद शामिया सवना है अगला जुमला तो मैं आखे ही नहीं मोमनन समझ आ गई है शामी राज राज सवसेन जैनब सारी जिंदगी जागना अब्बास जेड़े तेरे डर तो तेरिया बहना दे खेमे ना इन गिन सके लाजे दे बाद शिमर उन्ना खेमे अज खलोना इमाम हुसैन दे नोए ते रोवण नहीं आया पहला मकाम जिथे सईदा अब्बास बहु याद आया जद बजदे घोड़े तो हुसैन लिखे बजदे घोड़े ते हुसैन जय शजा आख्या हाय अब्बास जिन्हें शरम आती मेरे बारे झूठी जावे नहीं तो इमाम हुसैन की सुन्नत ने सारा मजमा शिया सुनी आखो हाय अब्बास इमाम हुसैन भजदे घोड़े ते आख्या अब्बास मेरे पैर रकाबे फस गए अब्बास अगर तू हों दो मैं इन औखा न लांदा भला उन्हें भाई हर मातमी आजादार दी मवद्दत च मौला और तौफीक अता फरमा दूसरा मकाम जदम पंजवी जरम चली बमे बहन करो चौथी जरम ते वेखो न बेनियाज किस तरह है शिमर परेशान हो गया चौथी जरम ते बेनियाज फरमाइंदे शिमर क्यों परेशान है जे डर आईया ओ तो बाजू कलम करा के सांगे है शिमर आदा मौला वाके गाजी दा डारा हुसैन फरमाइंदे हुण क्यों परेशान है आदा मौला परेशानी इस तू है मेरे हाथ च मेरे खंजर च एडी ताकत है पत्थर ते मारा दो टुकड़े होए मैं चार जरबा मारियां तुहाडी पाक गर्दन ते जख्म नहीं होया मैं इधर भी ख्या है सज्जे बड़े गर्दन बवा के हुसैन आदे अम्मा हुण हाथ चा अम्मा मेरा कातिल परेशान हो ओ जेड़ा कातिल नु परेशान ना हो वेख सकदा ओदियां बहणां ही परेशान होईयां दूसरा मौका जिथे सईदा नु गाजी याद आया पंजवी जरब जदन चली मौला दे याकूती जख्मी लब मतारे कोहल ओले ओले आवाज पई आंदी है अब्बास सकीना कली रहे अब्बास मेरी ज़ैनब दा लाल तीसरा मकाम जद लुट पई कई बीबी दा बुरका लत्था उस आख्या हाय अब्बास ऐसे ही तो शामिल हो गए सब कहीं दे जेवर लत्थे नो साख्या हाय अब्बा असगर दा पीका चलिया असगर दी मां आख्या हाय अब्बा मत कहीं सैयद दा जिगर फट जाए पर दिल गुजर वैना है बतूले जे दा सार जख्मी है
कई कई ले रेत तू मत्था चा के फरात दर वेख के आदि चचा पा आ वेख अकबर का कातिल मेरा दाज लुट गया शरम आलिया ने मलंग दामे नहीं चौथे मकाम है चार साल दी बदूले और मेरा पुत्र थोड़ी जी आवाज बताया है ओदे कमीज दे दामन नु पानी लगाया पर अद्धा वजवा नहीं समझे उस पानी चो शोले निकलते पया बजरी वजी है आदी वजी है अकबर फिरा मेरा चाचा गाजी किने अकबर को इशारा कीता फरार दे किनारे आई है चाचे दे बाजुवत जान पई है अब्बास दा सर खैमे अधर करके आदी बैठी है तेरे कतल नो होए अजा दो घंटे गई या कदम बदल महान मेरी माँ जान पई जदा शामिया लुटे असगर दे थटे होए ना करा पहली बारी तड़ना चाया सुओ फुफी सैना महाने जेड़ा जिंदगी एच नहीं रुना चाचन आदि बैठी एच दर्शी मरबुर को लाया है आदि मैं कोल खलिया मेरी फुफी सैना पांच बारी आख्या हाय अपा एक बार सारा मजमा को हाय अपा पंजवा मकाम मैं मेरा पुत्र नौकरा आदि मैं कोल खलियाम शिमर दा हाथ आलिया दे बुरके चा हर खै मेज दौड़ी है मेरा बुरका नलाम मोहम्मद जी ओ सले मैं जिठा जदा शिमर मेरी पुपी नुवादा खलाई होन रो नहीं मरका यसरब दी कर गुजरे आवेला याद आदाई तेरी नौ लख फौज तक नहीं पौड़ी हानी दिल बिच मान बिना कुत्ता शिंगरता न दे के आदा रे आए होण साथ चा अपने आफरीन मरहबा पंजवा मकाम बट्टी साहेब जदा मैं जिंदगी चो उरियान फड़िया मेरी जिंदगी दी आखरी मजलिस होसी तजर्बा कर लियो आज भी उरियान फड़ा कोई मातमी मर होए से परदेश गुजर होए ना पंजवा मकाम उस मौलवी नु जवाब दे रहे हैं माता में हुसैन दा पंजवा मकाम जदा हुसैन दिया बहना दे हाथ रुज गए रुते हुए हत्था नाल हुसैन दिलाश ते मातमी हलका बनाया और सैयदादी दहियो नोहाई हाय हुसैन इतना मातम हुए खून दे कतरे शहीदा दी लाशा नाल और मातम दा सबूत केड़ा मंग दे हर सैयदादी पत्थर ते मत्थे मार के आ दिया हाय गरीब इतना मातम होया उमर साहब शिमर नुआता मातम बंद करा मेरी फौज भागी पई होगी ओ मैनू आलिया ते बुरके दी कसम मैनू अकबर दी बरछी दी कसम मत शक के जहाज रोक लेने इतनी कसम दे बाद पर्दा पिया जद शिमर मातम बंद करावे गया खाली हाथ ना आई दे हाथ कोई छाया आई इतना जुल्म कीता हर आदमी दी पोशाक दा रंग बदल गया है हाय हुसैन एक बार सारे आखो शिमर चाबक सर छोड़िया ओ मैं उरियान नहीं पढ़ना जेड़ा वादा कीता शिमर आदा है मैं थुक मातम नहीं रुकदा उमर साद होर मिलनू आदा शिमर आला इनाम ही तेन दे सा तू जैनब दा मातम बन गा जालिम आदा ए उआ जाहा जिथे मैं चौथा तीर चाया आदा मैं चौथा तीर उसले मारे आजदा सैदा दे मर मरी
आता मैं चौथा तीरो चल मारे आया जदा गाजी टुर गए हूं मातम का सबूत मंगसा आता मैं चौथा तीर आलिया मातम बन कर रावण वास्ते मारिया हूं मैं झूठ बोला या सही पड़ा आता तीर हवा च गया जे ज़ैनब मूह दे बा जिवें चढ़ी है पंज वारी आके हाय अब्बास जिवें हाय अब्बास आके गाजी दी लाश करबत बदली है अब्बास दी बेचैनी दिखी आलिया गाजी तेरे टुरी है जिवें हुसैन अकबर दी लाश आदी है तकलीफ न कर तहरी कह रही है मुहर्रम की चांद में सादानियों के वक्त अचानक